بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزیز ساتھیوں مسند احمد اور امام حاکم کی المستدرک میں ایک واقعہ مذکور ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے بلکہ آپ کی ذات سے تعلق رکھتا ہے اور آپ کے ساتھ پیش آیا ہے۔ ایک مشہور صحابی ہیں عوف ابن مالک الاشجعی رضی اللہ تعالی عنہ، عوف ابن مالک الاشجعی، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کے عید کے موقع پر ان کی عبادت گاہ میں گئے، دیکھا کہ وہاں پر سارے یہودی اکٹھا ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تشریف لے گئے، آپ کے ساتھ میں بھی تھا۔ یہودیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانا تو پسند نہیں آیا، اس لیے کہ وہ آپ سے بغض رکھتے تھے، آپ سے حسد رکھتے تھے، آپ سے کینہ رکھتے تھے، آپ کو پسند ہی نہیں کرتے تھے، حالانکہ وہ دل کی گہرائی سے یہ مانتے تھے اور جانتے تھے کہ یہ سچے اللہ کے رسول ہیں، یہ اللہ کے رسول ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کی کتابوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی علامات موجود تھی، حتیٰ کہ یہ علامت تھی کہ آپ کیسے ہیں، آپ کی شکل و شباہت کیسے ہے، جس جگہ آپ ہجرت کر کے آئیں گے وہ جگہ کیسے ہوگی، وہ آپ کے جسم کے اوپر بعض ایسے نشان پائے جائیں گے جو بتائیں گے کہ ہاں آپ یہ اللہ کے نبی ہیں، یعنی ساری چیزیں ان کو معلوم تھیں۔ اسی لیے تاریخ میں آتا ہے کہ بہت سے یہودی ادھر ادھر سے ہجرت کر کے یثرب، جو مدینہ منورہ کا پرانا نام تھا، وہاں آئے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس جگہ کی علامت اور نشانی سے، جائے وقوع سے، کھجوروں کا باغ ہونا اور پہاڑوں کے ارد گرد ہونا، وہاں پر جو ہے حرہ کا یعنی کالے کالے نوکیلے پتھروں کا پایا جانا، یہ ساری علامتیں وہ دیکھے تو کہے کہ ہماری کتاب میں جس جگہ کا بیان ہے وہ بعین ہی یہی جگہ ہے، وہ بعین ہی یہی جگہ ہے۔ اس لیے وہ دور دراز سے، فلسطین سے بھی، وادی قرآ سے بھی، اول علا سے بھی ہجرت کر کے کہاں پر آئے؟ مدینہ منورہ، جس کا پرانا نام کیا تھا؟ یثرب تھا۔ وہاں پر آ کر کے آباد ہو گئے۔ یہودیوں کے تین قبیلے بڑے مشہور تھے، وہاں آباد تھے۔ مدینہ منورہ میں یہودیوں کے تین قبیلے آباد تھے، بڑے مشہور تھے۔ وہ کون کون سے ہیں، کسی کو یاد ہے؟ جی عرشا، بنو قینقاع، یہ ان کی آبادی مدینہ منورہ کے بالکل بیچ میں تھی۔ جی بنو نظیر اور
ना, एक बाकी रह गया है, बनू कुरैज़ा। हाँ, तीन थे, कौन थे? बनू कैनुका, बनू नज़ीर और बनू कुरैज़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों में से किसी को मदीना मुनव्वरा रहने नहीं दिया। क्यों? उनकी बदमाशी की वजह से, उनकी शरारत की वजह से, उनकी गद्दारी की वजह से, उनकी बेवफाई की वजह से। लेकिन यह है कि वो लोग आकर के यहाँ पर आबाद थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी इबादत गाह के अंदर दाखिल हुए तो आपने कहा, या माशरल यहूद, ए यहूदियों की जमात, तुम अपने में से 12 आदमियों को लाओ जो अहले इल्म हो और इस बात की गवाही दे दें कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं और मैं अल्लाह का सच्चा रसूल हूं, तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे ऊपर से अपना गजब और अपनी नाराजगी हटा लेगा। इसलिए कि यहूद कौम कौन सी कौम है? मग़ज़ूब अलैहिम है। मग़ज़ूब अलैहिम माने क्या होता है? वो लोग जिन पर अल्लाह ताला का गुस्सा नाज़िल हुआ। जैसे कुरान मजीद में और कई जगह पर है ना, है ना, सूरह बकरा ही में है, वजअल मिन्हुल क़िरदा वल खनाज़ीर वअबदत तागूत وضربت عليهم الذلة أي والمسكنة أينما ثقفوا وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله هنا وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله उनके ऊपर अल्लाह ताला ने ذلت को, रुसवाई को, मस्कनत को मुसल्लत कर दिया है और उनके ऊपर अल्लाह ताला का गजब है। तो ये कौम जो थी यहूद, ये कौन सी कौम थी जिन पर अल्लाह ताला का गजब नाजिल हुआ? इसलिए सूरह फातिहा की तफसीर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गैरिल मग़दूबि अलैहिम, अल मग़दूबि अलैहिम कौन से लोग हैं? यहूदी हैं। तो आपने फरमाया, तुम अपने में से 12 आदमियों को ले आओ जो इस बात की गवाही दे दें कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है और मैं अल्लाह का बंदा और उसका सच्चा रसूल हूं, तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर जो गजब मुसल्लत किया है उसको हटा लेगा, उसको हटा लेगा। दूसरी हदीस में आपने बयान फरमाया कि अगर मदीना मुनव्वरा के 12 यहूदी मेरे ऊपर ईमान ले आ ले, कितना? 12 यहूदी, अगर 12 यहूदी मेरे ऊपर ईमान ले आ ले तो रूए जमीन पर कोई यहूदी बाकी नहीं रहेगा जो मेरे ऊपर ईमान न ले आए। लेकिन सोचें, यह जानने के बावजूद कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, यकीन तक था, बल्कि कुरान मजीद क्या फरमाता है, यारेफूनहु कमा यारेफूना अबनाअहुम, आपको ये लोग ऐसे ही पहचानते हैं जिस तरीके से कोई अपने बच्चों को पहचानता है। जरा सोचिए कि यहूदी किस कदर आपको पहचानते थे लेकिन फिर भी ईमान नहीं ले आए। तो आपने फरमाया, अगर यहूदियों में से 12 आदमी मेरे ऊपर ईमान ले आ ले तो रूए जमीन पर कोई यहूदी बाकी नहीं रहेगा जो मेरे ऊपर ईमान ना ले आए। तो इस हदीस में आपने क्या बयान फरमाया कि 12 आदमियों को ले आओ जो मेरे ऊपर अगर ईमान ले आ लेते तो अल्लाह तुम्हारे ऊपर से अपने गजब को हटा लेगा। सारे के सारे यहूदी खामोश, कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। आप सल्लम ने चंद सेकंड या मिनट इंतजार किया आपने, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। तो आपने फरमाया, अबई तुम वल्लाह, अल्लाह की कसम तुम जानते हो कि मैं अल्लाह का नबी हूं लेकिन तुम इनकार कर रहे हो, तो सुन लो, तुम्हारे ऊपर हुज्जत कायम करने के लिए यह बात कही जा रही है कि अल्लाह के समय मैं हाशिर हूं, मैं आकिब हूं, मैं नबी मुस्तफा हूं, खाह तुम लोग ईमान ले आओ या मुझे झुठलाओ। आपने क्या बयान फरमाया, मैं हाशिर हूं, यानी हाशिर का लफ्ज तुम्हारी किताब में आया हुआ है, उस नबी का लकब क्या होगा? हाशिर होगा, यानी उसी के पीछे तमाम लोग हश्र के अंदर उठाए जाएंगे। और क्या होगा, आकिब हूं, यानी मेरे बाद अब कोई नबी आने वाला
नहीं है और मैं ही नबी मुस्तफा हूं, खा तुम लोग ईमान ले आओ या तुम्हारे ऊपर ईमान लाने से इनकार कर दो। ये कह करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से रुखसत हुए। और आपके साथ कौन सहाबी थे याद रखे कि भूल गए जी? कौन सहाबी थे? अभी अभी भूल गए आप लोग, इतनी जल्दी नाम भूल गए उनका। कौन सहाबी थे? औफ इब्न मालिक अल अशजई। औफ इब्न मालिक, औफ नाम था, वो भी वापस हुए। लेकिन वो बयान करते हैं कि अभी हम उनकी इबादत गाह से निकलना ही चाहते थे कि इतने में एक शख्स हमारे पीछे भागता हुआ आया और कहा, कमा अंत या मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, ए मुहम्मद जहां तक पहुंच चुके हैं वहीं पर रुक जाइए, उनके लिए नहीं इस इबादत गाह से आप निकलिए नहीं। उसके बाद क्या कहा उस शख्स ने यहूदियों को मुखातब करके कि ऐ लोगों ये बताओ मेरा तुम्हारे दरमियान क्या मकाम, तुम मेरे बारे में क्या गुमान रखते हो, तुम मुझे कौन सा आदमी समझते हो? तो उन लोगों ने कहा कि हम ये जानते हैं कि हम में तुमसे ज्यादा अल्लाह की किताब को जानने समझने और पढ़ने वाला और कोई नहीं। वो कौन सी किताब? तौरात, जो उनके दरमियान पाई जाती थी। अल्लाह की इस किताब को पढ़ने वाला, जानने वाला, समझने वाला तुमसे ज्यादा कोई नहीं है और ना तुम्हारे बाप से ज्यादा इस किताब को कोई जानने और समझने वाला था हम में, और ना ही तुम्हारे दादा से ज्यादा इस किताब को कोई जानने और समझने वाला था। तो हजरत उस शख्स ने जिसने यहूदियों से इकरार कराया क्या कहा? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु बिल्लाहि अन्नहु नबीयुल्लाहि अल्लज़ी तजिदूनहु फित्तौरात। मैं अल्लाह तबारक व तआला के माबूदे बरहक होने की गवाही दे रहा हूं और यह भी गवाही दे रहा हूं कि जिस नबी का जिक्र तुम अपनी किताब तौरात में पाते हो ये वही नबी है। जिस नबी का जिक्र तुम अपनी किताब में पा रहे हो ये वही नबी है। ये कहना था तो उन्होंने क्या कहा? तू झूठ बोलता है। क्या कहा? तू झूठ बोल रहा है। और बुराई करने लगे, उसकी बुराई करने लगे, जैसा कि बाद रवायात में आया, कहने लगे तू हम में सबसे बुरा है, सबसे बुरे का बेटा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब तुम्हारी बात मानी नहीं है, अब तुम्हारी बात नहीं मानी जाए। क्यों? इसलिए कि अभी अभी तुमने, वालेकुम सलाम, अभी अभी तुमने मेरे सामने इनकी तारीफ कर चुके हो ना, अभी अभी तुमने मेरे सामने इनको हक और सबसे ज्यादा किताब का जानने वाला मान चुके हो। अब अगर तुम जो है इनकी बुराई बयान करो तो ये मानी नहीं जाएगी। और हते औफ इब्ने मालिक अशजई रज़ी अल्लाह बयान फरमाते हैं कि हम तो दाखिल हुए थे दो आदमी और निकले कितने? तीन आदमी। उस बात गांव में कई आदमी दाखिल हुए थे, दो आदमी, लेकिन निकले कितने हैं? तीन आदमी। उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयत नाजिल फरमाई। वो तीनों कौन थे? तीनों कौन थे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत औफ मालिक अशजई और तीसरे, उनका नाम क्या था? अब्दुल्ला इब्ने सलाम था। कौन था? अब्दुल्ला इब्ने सलाम था। इनका एक लंबा किस्सा है और कभी इंशाअल्लाह मैं पूरा दर्द जो है हज़रत अब्दुल्ला इब्ने सलाम पर आपके सामने दूंगा कि किस तरीके से वो इस्लाम से पहले रहे और इस्लाम कबूल करने में उन्होंने क्या तहकीक की है। तो सिर्फ एक किस्सा है ना, लेकिन उन्होंने बड़ी तहकीक से काम लिया और फिर उसके बाद इस्लाम लाने के बाद उनका क्या मकाम इस्लाम के अंदर रहा वो बाद में कभी होगा। लेकिन अभी यहीं तक रुकते हैं कि वो तीन आदमी निकले, उस पर कुरान मजीद की एक आयत नाजिल हुई जो 26वें पारा में है, जो 26वें पारे सूरह हामीम, या जिसे सूरह फुस्सिलत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सूरह फुस्सिलत कहा जाता है, सूरह अहकाफ, सूरह अहकाफ कहा जाता है, सूरह अल-अहकाफ कहा जाता है। वो आयत क्या है? अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कुल अरअयतुम इन काना मिन इंदिल्लाहि व कफरतुम बिही,
قل ان كان من عند قل ارايتم ان كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني اسرائيل على مثله فامن واستكبرتم فامن واستكبرتم ان الله لا يهدي القوم الظالمين قل ارايتم اي يهوديو سوچو تم تمہارا کیا خیال ہے تم کیا سمجھ رہے ہو اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ محمد اللہ علیہ وسلم اگر ان کی نبوت آسمان سے اللہ کی طرف سے حقیقت ہے لیکن ایک شخص تم میں سے ان پر ایمان لے آ رہا ہے وَكَفَرْتُمْ لیکن تم لوگ کیا کر رہے ہو کفر کر رہے وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ اور بنو اسرائیل کا ایک آدمی گواہی بھی دے رہا ہے وہ کون ہے عبداللہ ابن سلام وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّن بَنِي إِسْرَائِيلَ بنو اسرائیل کے ایک آدمی گواہی بھی دے رہا ہے کہ یہ اللہ کے سچے رسول ہیں فَآمَنَا وہ ایمان لے آیا وَاسْتَكْبَرْتُمْ اور تم لوگوں نے کیا کیا نہ اصل میں ہاں یہی موضوع میں آپ کے سامنے آج رکھنا چاہتا ہوں فآمنا وہ ایمان لے آیا واستکبرتم تم نے کفر کیوں کیا تم نے انکار کیوں کیا تم ایمان کیوں نہیں لے آئے تم اللہ کی وحدانیت کا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار تم کیوں نہیں کر رہے ہو دوسرے لفظوں میں مختصر طور پر تم مسلمان کیوں نہیں ہو رہے ہو وجہ اسی کیا ہے استکبرتم کی تم نے تکبر سے کام لیا بڑے پن ہونے سے کام لیا گھمنڈ سے کام لیا ہے کہ نہیں معلوم یہ ہوا کہ یہ کبر اور تکبر اپنے کو بڑا بننا دوسرے کی بات کو نہ قبول کرنا اگرچہ حق ہی کیوں نہ ہو دوسرے کو اپنے سے حقیر سمجھنا دوسرے کو اپنے سے کمتر سمجھنا دوسرے کو اپنے سے ذلیل سمجھنا اپنے کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے ذرا محبوب سمجھنا یہ وہ خطرناک بیماری ہے یہ وہ خطرناک مرض ہے یہ وہ کینسر ہے کہ جس قوم کو جس جماعت کو جس شخص کو لگ جاتا ہے وہ شخص ہلاکت اور بربادی کے گڑھے تک پہنچ جاتا ہے صحیح مسلم شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار دسترخوان پر بیٹھے ہوئے تھے ایک شخص وہاں پر موجود تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کھا پی رہے تھے وہ بھی آپ کے ساتھ کھانے اور پینے لگا تو دائیں ہاتھ سے پینے کے بجائے اس نے کیا کیا کہ بائیں ہاتھ سے پینا شروع کر لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ دیکھو دائیں ہاتھ سے کھاؤ دائیں ہاتھ سے پیو بائیں ہاتھ کا استعمال اس کام کے لیے نہ کرو اس لیے کہ اسلام کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بہت سے کاموں کو دائیں ہاتھ سے خاص کیا ہے اور بہت سے کاموں کے لیے بائیں ہاتھ رکھا ہے کسی کو کوئی چیز دینا ہے کسی سے کوئی چیز لینی ہے کھانا ہے پینا ہے مسجد میں داخل ہونا ہے اپنے گھر میں داخل ہونا ہے کہ نہیں وضو کرنا ہے وضو کرنا ہے طواف کرنا ہے کہ نہیں ہے تو یہ سب کہاں سے شروع کیا جائے گا دائیں طرف سے استنجا کرنا ہے ناک صاف کرنا ہے کہ نہیں استنجا کرنا ہے ناک صاف کرنا ہے مسجد سے نکلنا ہے حمام میں داخل ہونا ہے حمام میں داخل ہونا ہے یہ ساری چیزیں کس سے صاف کی جائیں گی وہ بائیں ہاتھ سے جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمنا فی تنعلہ وترجلہ وفی شانہ کلی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جوتا پہنتے تو پہلے دائیں ہاتھ سے دائیں پاؤں سے پہنتے تھے کنگھی کرتے تو آپ دائیں ہاتھ سے اور دائیں طرف سے شروع کرتے ہے کہ نہیں ہے اور اپنے تمام امور جو صاحب شان ہوتے اسے آپ دائیں ہاتھ سے اور بائیں ہاتھ کو اسی لیے یہ بتائیے کہ مسواک کس ہاتھ سے کی جائے گی دائیں ہاتھ سے کہ بائیں ہاتھ سے
जी आप कह रहे हैं दाएं से, आप क्या कह रहे हैं? अगर सुन्नत अदा करना है, अगर सुन्नत अदा करना है, मिसाल के तौर पर आप मस्जिद की तरफ जाने लगे, है कि नहीं है, तो उस वक्त मकसद क्या है मिसवाक से? सुन्नत अदा करना है कि नहीं है? तो कैसे करेंगे मिसवाक? दाएं हाथ से करना है। और अगर सुबह उठे आप, मुंह का मजा बड़ा बिगड़ा हुआ है, नाश्ता करना चाहते हैं, कुछ पीना चाहते हैं, क्या कहते हैं, जरा मुंह साफ कर ले, तो किससे करेंगे आप? बाएं हाथ से, है कि नहीं? मुसाफा किस हाथ से करेंगे जी? दाएं हाथ से। इस इस्तिंजा वाले हाथ को दूर रखेंगे, है कि नहीं है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम शरफ वाले हुआ करते थे उसे दाएं हाथ से, तो खाने के लिए आपने पीने के लिए उससे क्या कहा कि दाएं हाथ से पियो? इसलिए कि सही मुस्लिम शरीफ में रवायत है कि आपने फरमाया, क्यों? इसलिए कि शैतान बाएं हाथ से खाता और पीता है। शैतान क्या है? बाएं हाथ से खाता और पीता है। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि आपने उससे क्या कहा कि अरे भाई बाएं हाथ से नहीं बल्कि दाएं हाथ से। जानते हैं कि यह सुन्नत ऐसी है, बल्कि वाजिब है, कि आज आम तौर पर लोगों ने छोड़ दिया है, है ना? कुछ लोग जहालत की बुनियाद पर करते हैं, जानते ही नहीं, और कुछ लोग बड़े पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर है, इंजीनियर है कि नहीं है, वकील है, वो ये समझते हैं कोई नहीं होता, ये सब दीन के अंदर इतनी सख्ती नहीं है, है कि नहीं है? अपने जिस्म के अंदर तो सख्ती का इतना लिहाज करेंगे कि रोजाना अपनी दाढ़ी को साफ करेंगे, है नहीं? उसमें तो कोई सख्ती नहीं, कौन आपको रोक रहा है वहां जाने से? लेकिन जहां दीन का मामला है तो क्या कहेंगे? अरे भाई दीन में इतनी सख्ती नहीं है, चाहे बाएं हाथ से पी लो, दाएं हाथ से पी लो, सारा सारा क्या है, मुंह में तो जाना है कि नहीं, पेट ही में तो जाना है उसको। लेकिन नहीं, हमारे इस्लाम ने, शरीयत ने क्या कहा है, इंसान खाए तो दाएं हाथ से खाए, पिए तो दाएं हाथ से पिए, किसी को कोई चीज दे तो दाएं हाथ से दे, किसी से कोई चीज ले तो दाएं हाथ से ले। क्यों? अल्लाह ताला दाएं हाथ को पसंद करता है कि नहीं? और शैतान जो है वो बाएं हाथ से खाना और पीना पसंद करता है। इसीलिए हमारे रब के दो हाथ हैं और दोनों हाथ अल्लाह के क्या हैं? दाएं हैं। अल्लाह ताला के दो हाथ हैं और दोनों हाथ क्या हैं? दाएं हैं। किल्ता यदैहि यमीन, अल्लाह ताला के दोनों हाथ क्या हैं? दाएं हैं। तो मैं अर्ज कर रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से कहा कि बाएं हाथ की बजाय तुम दाएं हाथ से खाओ, तो वो कहा ये तो मुझसे नहीं हो पाता। उसने क्या कहा? ये तो मुझसे नहीं हो पाता, इसलिए कि अपने को बड़ा बना कि मुझे कोई टोक कैसे रहा है, मुझ पर कोई एतराज कैसे कर रहा है। लेकिन वो बदबख्त को दो चीज सोचनी चाहिए थी। एक चीज तो ये कि कहने वाला कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और दूसरी बात ये कि हमें कोई भली बात बता रहे हैं, कोई बुरी बात नहीं कर रहे। तो यहां पर अपने को बड़ा नहीं बनना चाहिए था। सहाबी कहते हैं मा मनअहु इल्लल किब्र, सिर्फ घमंड और तकब्बुर की वजह से उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी। तो आपने क्या फरमाया? लस्तता, तो चलो तू कभी ऐसा ना कर सके। चुनांचे रावी कहते हैं उसके बाद से उसका दाया हाथ कभी भी उसके मुंह तक नहीं पहुंचा, उसका दाया हाथ कभी भी उसके मुंह तक। क्यों? ऐसा क्या हुआ? इसलिए कि उसने किब्र, घमंड और तकब्बुर से काम लिया। तो मालूम यह हुआ साथियों, घमंड और तकब्बुर इंसान को बहुत ही खैर और भलाई से महरूम रखता है। पहले हम ये देखें बात को आगे बढ़ाने से पहले कि घमंड और तकब्बुर से मेरी मुराद क्या है, हम क्या मुराद लेते हैं। इसकी बहुत सी सूरतें हैं, शायद हमने कहीं पर एक नेट कहीं पर हमने उसको रखा हो। हाँ, ये देखिए, उसकी एक सूरत यह है कि लोगों को अपने से हकीर समझना, लोगों को अपने से छोटा समझना, और दूसरी बात इलाकाई या खानदानी अपनी बड़ाई पर फख्र करना। मैं पाकिस्तानी हूं, मैं इंडियन हूं, मैं बांग्लादेशी हूं,
आई एम सऊदी, मैं सऊदी हूं, मैं अमेरिकन हूं, मैं फ्रांसीसी हूं, है कि नहीं है, मैं ब्रिटानिया का हूं, मैं काला हूं, मैं गोरा हूं, है कि नहीं। काले गोरों को अपने से हक नहीं समझते हैं और गोरे कालों को ब्लैक डॉग, काला कुत्ता कह करके पुकारते हैं, है कि नहीं है। तो यह भी क्या है, फख्र के अंदर दाखिल है। क्यों, ये फख्र कोई चीज है नहीं। इंसान सोचे कि सारे इंसानों की असल क्या है, सोचने की बात, सारे इंसानों की असल क्या है जी, हर इंसान की पैदाइश किससे है, आदम अलैहिस्सलाम, है कि नहीं। यह इंसान सोचे कि हमारी असल क्या है, एक है। आज कोई अमेरिका में रह रहा है या इंडिया में रह रहा है, हर एक की नस्ल कहां जा तक पहुंचेगी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। मालूम यह हुआ कि खानदानी लिहाज सबका है एक। इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्था व जअलनाकुम शुउबन व कबाइल लितअरफू। ऐ लोगो, हमने तुम्हें एक मर्द एक औरत से पैदा किया। तुम तमाम लोगों को, कोई अरबी है तो, आजमी है तो, काला है तो, गोरा है तो, सफेद है, लाल है, कोई भी है, कहीं के रहने वाला है, हर एक की पैदाइश किससे हुई है, एक माँ और बाप से। वो कौन है, हजरत आदम और हव्वा। जैसा कि अल्लाह के तबारक व ताला उस आयत में, जो आयत अल्लाह के रसूल सल्लम तकरीबन हर जुमा को पढ़ा करते थे, अपने हर खुतबे में उसका एहतमाम किया करते थे कि या अय्युहन नास तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तकू अल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रकीबा। ए लोगो, इत्तकू रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़कुम, अपने उस रब से डरो जिसने तुम्हें पैदा किया है एक जात से। किससे पैदा किया, एक जात से पैदा किया, वो जात कौन सी है, आदम अलैहिस्सलाम। व खलक मिन्हा ज़ौजहा, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन व जअला मिन्हा ज़ौजहा। फिर उस नफ्स से उसकी बीवी को निकाला, बनाया है। वो कैसे बनाया है, हजरत हव्वा को कैसे पैदा किया गया, ये किसी को मालूम, कैसे पैदा किया गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को लाना कैसे पैदा किया है, मिट्टी से पहले उनका पुतला बनाया, बल्कि रूए जमीन की हर जगह की मिट्टी को, कहीं की मिट्टी जानते हैं काली है, कहीं की लाल है, कहीं की ये मिट्टी का आम जो रंग होता है ये है, हर जगह की मिट्टी को जमा करके उसे पानी में उसका बिल्कुल खलता और गारा बना दिया उसका, है कि नहीं, बिल्कुल सान डाला एक में, सारी मिट्टी क्या है, एक हो गई। फिर उससे हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पहले अल्लाह ने पुतला बनाया, ढांचा बनाया, फिर उसमें रूह फूंकी, जब बोलता हुआ चलता हुआ इंसान तैयार हो गया तो उन्हीं की बाई पसली से अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत हव्वा को पैदा किया, हजरत हव्वा को पैदा किया। फिर उसके बाद उन दोनों के मिलाप से पूरी इंसानियत आज जो है उन्हीं से चली आ रही है कि नहीं। इसीलिए आप लोग जानते हैं कि शुरू शुरू में बहन भाइयों की शादी आपस में जायज थी, है कि नहीं है। अगर जायज ना होती तो इंसानियत फैलती कैसे, है ना। बनू इसराइल के जमाने में दो बहनों को एक साथ निकाह में रखना जायज था, लेकिन अब क्या है वो सारी चीजें, दो बहनों की शादी, एक भाई बहन की आपस में शादी नहीं हो सकती, है कि नहीं है। तो मालूम यह हुआ कि हर इंसान दुनिया में जहां कहीं के रहने वाला है, काला है, गोरा है, अरबी है, अजमी है, पाकिस्तानी है, सऊदी है, इंडियन है, बांग्लादेशी है, अमरीकी है, अफ्रीकी है, अजमे कहीं के रहने वाला है, वो क्या है, हर एक की असल क्या है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। फिर उसके बाद उनसे उनकी बीवी हव्वा को बनाया अल्लाह ताला ने, फिर उसके बाद उनकी नस्लें सारी इंसानियतें फैल रही है।
तो या अय्युहन नास उद्दखु, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्था, ऐ लोगो हमने तुम्हें एक मर्द और औरत से बनाया है। वजअलनाकुम शुउबन व कबाइल लितअआरफू, फिर उसके बाद हमने तुम्हें कबीलों और खानदानों में बांट दिया है, इलाकों में बांट दिया। लितअआरफू, ताकि तुम पहचाने जाओ कि ये आदमी कहाँ का रहने वाला है, ये आदमी किस इलाके का रहने वाला है, इसका खानदान क्या है। क्यों? बात यहां तक पहुंचेगी कि इंसान हैवान के तरीके से आजाद नहीं है कि एक बैल अपनी माँ से भी जमा करता है, अपनी बहन से भी है कि नहीं है, एक बकरा है उसके नजदीक कोई तमीज। क्यों? वहां पर कोई खानदान और खानदान वगैरह नहीं है। तो मुसलमानों को खानदानों में तकसीम किया इसलिए ताकि ये पहचाना जाए कि हाँ ये किस खानदान का है, ये किसका है, इसका बाप कौन है, इसका बेटा कौन है, इसका भाई कौन है, इसकी माँ कौन है, इसकी बहन कौन है, ताकि शादी वगैरह और दूसरे बहुत से मसाइल हैं वो आसानी से हल हो सके। यानी ये चीजें जो खानदान और कबाइल में तुम्हें बांटा गया है फख्र करने के लिए नहीं है। तीसरी सूरत जो आम तौर पर पेश आती है, हक बात कबूल करने से इनकार करना, ये भी तकब्बुर और घमंड की एक सूरत है। जैसा कि अभी उसकी मिसाल आपको हमने आपके सामने हमने रखी कि उस बदबख्त ने अल्लाह के रसूल की बात को इनकार क्यों किया है, तकब्बुर की बिना पर। इसीलिए साथियों इसे सबसे बड़ा गुनाह करार दिया गया, गुनाह कबीरा है किब्र और घमंड करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सुनन अबू दाऊद वगैरह में है कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी किब्र पाया जाएगा, घमंड पाया जाएगा, वो जन्नत में दाखिल नहीं। जिसके दिल के अंदर, मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि हमारे यहां भी बहुत से लोग आपस में एक दूसरे के बारे में किब्र और घमंड के अंदर मुब्तला रहा करते हैं, इलाकाई बात पर या उसकी बात कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। मिसाल के तौर पर इंडियन है कोई बांग्लादेशी मौलवी कोई बात कहे तो अरे इन बंगालियों को क्या है ना, पाकिस्तानी है कोई सऊदी कहे अरे इनको क्या आता है, ये लकीर के फकीर। मिस्री है उसके सामने कोई सऊदी बयान करे अरे इनको क्या आता है, सऊदी है ओके अरे अभी हिंदी लोगों को कब से दीन आने लगा कि हमें कुरान पढ़ाने आए हुए, हमें दीन पढ़ाने आए हुए है, ये फिक्र पाई जा रही है ना, जबकि ये फिक्र खतरनाक और कैंसर है इंसान के लिए। बसा औकात इसकी वजह से इंसान ऐसा बड़े गुनाह का काम कर जाता है जो उसके दरमियान और जन्नत दरमियान वो चीज हायल हो जाएगा। तो आपने क्या बयान फरमाया, जिसके दिल के अंदर जर्रे के बराबर भी, राई के दाने के बराबर भी किब्र और घमंड होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। एक शख्स कहता है ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताइए कि अगर मेरा जूता अच्छा है, मैं चाहता हूं कि मेरा जूता तमाम लोगों के जूता से अच्छा रहे तो क्या यह किब्र है, मैं चाहता हूं कि मेरा कपड़ा दूसरे लोगों के कपड़े से अच्छा रहे क्या यह किब्र है। आपने फरमाया असल किब्र जो है वो सुन लो तुम लोग, असल घमंड क्या है, बतरुल हक व गमतुन नास, बतरुल हक व गमतुन नास, यानी क्या मतलब, हक बात का इनकार करना और लोगों को अपने से हकीर। मुसनद अहमद के अंदर, मुसनद अहमद में और इमाम बुखारी रहमहुल्लाह किताब अल अदबुल मुफरद के अंदर इमाम बुखारी रहमहुल्लाह एक हदीस नकल करते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न आस की रवायत है, बड़ी लंबी हदीस है और उसका आखिरी हिस्सा आपके सामने रखता हूं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जब इंतकाल होने लगा तो उन्होंने अपने बेटों को वसीयत की, दो बात के करने का हुक्म दिया और दो बात के करने से मना किया। जिन दो बातों के करने से मना फरमाया उनमें वो दो चीजें क्या थी, अशिर्क वल किब्र। क्या? अशिर्क वल किब्र, यानी ऐ बेटा तुम शिर्क ना करना, और दूसरी बात क्या है, तुम किब्र और घमंड से बचते रहना। तो एक सहाबी ने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मैं अपने साथियों पर फख्र करूं कि मेरे पास फला आदमी आता है, मैं अपने कपड़े के ऊपर, मैं अपने जोड़े के ऊपर, तो ये चीज क्या किब्र में दाखिल होगी। आपने फरमाया अगर ये चीज
किसी पर बड़े बनने के लिए नहीं बल्कि अल्लाह का फजल जाहिर करने के लिए यह चीज कही जाए तो यह चीज क्या है? किब्र। लेकिन असल किब्र क्या है? बतरुल हक व गमतुन्नास, हक बात का इनकार कर देना, सच बात को ना मानना। क्यों नहीं मान रहे हैं? इसलिए कि फला आदमी बयान कर रहा है। जिस तरीके से यहूदियों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानने से इनकार क्यों किया? इसलिए कि बनू इसहाक को बनू इस्माइल से उन्होंने अच्छा समझा कि हम समझे थे कि हमारा खानदान, हम तो अल्लाह तबारक व तआला के पसंदीदा लोग हैं, शाबुल्लाहिल मुख्तार हैं, है कि नहीं? हमसे बेहतर कोई नहीं है। हम में नबी न पैदा हो, दूसरे खानदान में नबी पैदा हो, जिसे वो लोग उम्मी कहा करते थे, जाहिल कहा करते थे, उसमें से एक आदमी पैदा हो करके हमें दीन की बात बतलाए, ये हमें कबूल नहीं। तो किब्र क्या है? बतरुल हक के, हक बात का इनकार कर देना। वगमतुन्नास, और लोगों को अपने से हकीर समझना, लोगों को अपने से हल्का समझना। जिस तरीके से अभी मैं इसकी थोड़ी सी वजाहत करूंगा। चौथी बात देखिए, हमारे अंदर जो किब्र की बात चीजें पाई जाती हैं यह है कि अपने से मालो दौलत और मनसबो वजीफा में कमतर लोगों के साथ उठना बैठना नापसंद करना, है कि नहीं? मिसाल के तौर पर कुछ हमारे भाई अगर बलदिया में काम करते हैं तो कुछ लोग जो हॉस्पिटल में काम करें कहेंगे अरे बलदिया वालों के पास जाके बैठेंगे, जो सुबह सवेरे सुबह रोज आना झाड़ू लगाया कर, और अलगात पेश आया है यही, और वही उसी मुल्क के रहने वाले दोनों थे, ये नहीं कि अलग अलग मुल्कों के, जैसे बात जो यहां पर है वो जानते होंगे, उसी मुल्क के रहने वाले ऐसे थे कि लोगों से कहकर अरे तुम बलदिया वालों के पास जाकर क्यों बैठते हो? आखिर हकीर तो समझना हुआ, तुझे क्या मालूम कि जो बलदिया में काम कर रहा है अल्लाह ताला का नजदीक तुझसे बेहतर और अच्छा। क्यों? इन्ना अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम, अल्लाह तबारक व ताला के नजदीक तुम में सबसे बेहतर कौन है? जो सबसे ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार हो। मुसनद अहमद के अंदर हजरत मुआद इब्ने जबल की रवायत है। किसकी? मुआद इब्ने जबल। मुआद इब्ने जबल कौन है जी? कौन है मुआद इब्ने जबल? अगर पूछा जाए अभी मोहम्मद रफी कौन है, सबको आ जाएगा, सब बता देंगे, और सलमान खां कौन है, शेरू खां कौन है, और फला कौन है, सबको मालूम है। लेकिन अगर मालूम नहीं तो कौन नहीं मालूम है? मुआद इब्ने जबल। ये मुआद इब्ने जबल साथियों वो हैं, अपनी तारीख पढ़ने की कोशिश कीजिए, सुनने की कोशिश कीजिए। बल्कि शुरू हफ्ते में तो मेरा इरादा यही था कि मैं आपके तारीख ही के किसी आदमी की, किसी सहाबी की सीरत आपके सामने रखूं, लेकिन बात आई कि यही बातें आपके सामने रखी जाएं। मुआद इब्ने जबल वो हैं जिनसे मुतालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मुआद इन्नी उहिब्बुक, अरे मुआद मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं। जरा सोचें उस शख्स का कितना ऊंचा मकाम होगा। बोला सोचने की बात है कि अल्लाह का नबी क्या कह रहा है, अरे मुआद मुझे तुमसे मोहब्बत है। और आपने क्या फरमाया? सुनन तिर्मिजी के अंदर रवायत है कि हलाल और हराम के बारे में सबसे ज्यादा मालूमात किसकी है, किसके पास है? मुआद इब्ने। यानी जरा सोचें, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, अब्दुल्ला इब्ने मसूद, अब्दुल्ला इब्ने जुबैर, तमाम लोगों पर अल्लाह ने क्या फौकियत दी है कि आलम अन्नास बिल हलाल वल हराम मुआद इब्ने जबल, कि हलाल और हराम के बारे में सबसे ज्यादा मालूमात रखने वाले कौन है। और एक हदीस में आपने बयान फरमाया कयामत के दिन जब उलमा अल्लाह के ताला के हुजूर हाजिर होने के लिए पेश किए जाएंगे तो मुआद इब्ने जबल उनमें सबसे इतनी दूर होंगे, इतना आगे होंगे जितनी दूर तक पत्थर फेंका जाए वहां तक पहुंच जाए। यानी तमाम उलमा में सबसे ऊंचा मकाम किसका होगा? मुआद इब्ने जबल। ये है मुआद इब्ने जबल जिनके बारे में हम कुछ नहीं जानते। तो मुआद इब्ने जबल से रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें यमन भेजा, किस लिए? दीन की दावत के लिए, दीन की तबलीग के लिए। रावी बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सवारी पर सवार किया और आप पैदल चल रहे थे। जरा सोचें
یہ معمولی سا مقام حاصل نہیں, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اترنے انہیں نہیں دیا. آپ پیدل چل رہے ہیں اور معاذ ابن جبل سواری کے اوپر ہیں. جب مدینہ منورہ سے آگے یعنی آبادی سے باہر چلے گئے اور ان کو رخصت کرنا ہوا کہ معاذ ابن جبل کہاں جائیں, اب چلے جائیں, ہم واپس آ جائیں, تو آپ نے کہا یا معاذ, اے معاذ, لعلک لا تلقانی بعد عامی هذا, اے معاذ, شاید اس سال کے بعد ہماری تمہاری ملاقات نہ ہو سکے. لعلک لا تلقانی بعد عامی هذا ولعلک تمر بمسجدی هذا وقبری, اور معاذ, یہ تو ہو سکتا ہے کہ میرے مسجد سے تمہارا گزر ہو, میری قبر کے پاس سے تمہارا گزر ہو, لیکن شاید اس کے بعد ہماری تمہاری ملاقات نہ ہو سکے. یہ سننا تھا کہ معاذ ابن جبل زور زور سے رونا شروع کر دیے. ظاہر بات ہے جس کو اللہ کے رسول سے اتنی محبت, اللہ کے رسول کو جس سے اتنی محبت ہوگی وہ اللہ کے سے محبت نہیں کرتا ہوگا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی اور فراق میں معاذ ابن جبل بلند آواز سے رونے لگے. آپ نے انہیں تسلی دیا کہ اے معاذ ابن جبل, دیکھو اس دنیا میں کوئی ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا, ایک نہ ایک دن تو اس دنیا میں یہاں سے کوئی ہر آدمی جائے گا ہی. سن لو, اصل زندگی کہاں کی زندگی ہے؟ آخرت کی زندگی ہے, اور قیامت کے دن میرے نزدیک سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا, میرے نزدیک میرے قریب قیامت کے دن سب سے زیادہ وہ شخص ہوگا جو تقویٰ میں سب سے بہتر اور زیادہ ہو, خواہ وہ کہیں کے رہنے والا ہو. ہم نے کیا فرمایا؟ خواہ وہ کہیں کے رہنے والا ہو, خواہ وہ شخص کسی قبیلے سے رہنے والا ہو, کوئی بھی آدمی ہو, جو تقویٰ میں سب سے زیادہ ہوگا وہ قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا. تو سوچئے کوئی آدمی اگر کسی مسلمان بھائی کو اپنے سے نوکری منصب وظیفے میں کم سمجھتا ہے, اپنے سے مال اور دولت میں کم سمجھتا ہے, تو یہ کہاں تک اس کے لیے؟ لیکن یہ چیز پائی جا رہی ہے ہمارے اندر, ہمارے اندر پائی جاتی ہے. مالدار کیا سمجھتا ہے کہ ہم ہی سب کچھ ہیں؟ اسی طریقے سے یہ خواہش کرنا, دیکھیے ذرا توجہ دیں گے, یہ خواہش کرنا کہ لوگ ہم سے سلام کرنے پہل کریں ہم ان سے سلام کیوں کریں, یہ بھی کبر کی ایک صورت ہے کہ نہیں؟ حالانکہ سلام کرنے کا اسلوب کیا جی؟ جو آدمی چل رہا ہو وہ بیٹھے ہوئے سلام کرے, جو سوار ہو وہ پیدل چلنے والے سے سلام کرے, جہاں تھوڑے لوگ ہوں وہ زیادہ لوگوں سے سلام کریں, چھوٹا اپنے بڑے سے سلام کرے. یہ ہے سلام کا اصول اور اسلوب جو اسلام نے ہمیں دیا ہے, جو اسلام نے ہمیں دیا ہے. لیکن ایک صاحب جو تھوڑا سا عالم رہا کرتے ہیں, ہے کہ نہیں ہے, ایک صاحب جو تھوڑا سا پیسے میں زیادہ رہا کرتے ہیں, ایک صاحب جو زیادہ علم میں یا اور کسی چیز میں رہا کرتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ ان کے مقابل میں جو چھوٹا ہے وہ پہلے سلام کرے. اپنے کو سلام کرنا کیا سمجھتے ہیں؟ اپنی توہین سمجھتے ہیں, ایک نہیں ہے. ایک ملک والا دوسرے ملک والے کو جو اپنے جس کو اپنے سے حقیر سمجھتا ہے اسے پہلے سلام کرنا نہیں چاہتا ہے. اسی طریقے سے مجلس میں جو صدر مجلس ہوا کرتا ہے یا جو مجلس میں بہترین جگہ ہوا کرتی ہے وہاں بیٹھنے کی خواہش کرنا, یہ نہیں کہ جگہ جہاں جگہ مل جائے وہاں آ کر کے بیٹھ جائیں, نہیں, بلکہ یہ رہے کہ جہاں پر بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اسی لیے ہمارے یہاں جانتے ہیں کچھ لوگوں کے لیے خصوصی, حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اصول کیا رہا ہے, آپ جہاں پر آتے تھے جہاں جگہ ملتی تھی وہیں پر آپ بیٹھ جایا کرتے تھے, ہے کہ نہیں ہے. پھر صحابہ کرام آپ کی طرف متوجہ ہوا کرتے تھے, صحابہ کرام آپ کی طرف متوجہ ہوا کرتے تھے. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ خواہش کرنا یہ بھی کبر کے اندر داخل ہے. اسی طریقے سے ایک بہت بڑی چیز جو بات بڑے اونچے لوگوں میں پائی جاتی ہے, علم کے لحاظ سے ہوں, اجتماع معاشرے کے لحاظ سے ہوں, یا وظیفے یا مال کے لحاظ سے ہوں, کہ وہ تو خود تو بیٹھے رہیں اور لوگ ان کے احترام میں کھڑے رہیں.
है कि नहीं, ये भी किब्र है। अल्लाह के रसूल के इरशाद फरमाया कि मन सर रहू अन यतमत्तल अल्लाहु लहू क़ियामन फलयतबव्वा मक़ादहू मिनन नार। जो शख्स ये चाहता है कि लोग, वो तो खुद बैठा रहे और लोग खड़े रहे उसके तादीम में, वो अपना ठिकाना कहां बना ले। जिस तरीके से हमारे यहां ये होता है ना, आम तौर पर स्कूलों के अंदर है कि उस्ताद आया तो बच्चे क्या है, खड़े हो गए उसके तादीम में। अगर ठीक है उससे सलाम करने जा रहा है ये तो अलग बात है, लेकिन वो सीधे कहां आएगा, अपनी कुर्सी पर आएगा और बच्चों से क्या चाहेगा कि सारे बच्चे क्या हैं, खड़े हो गए। इस्लाम इसको जाए नहीं करा देता। इसी तरीके से अपने नाम के साथ अलकाब को पसंद करना है कि नहीं, अल्लामा लिखा जाए उनके नाम के साथ, हजरत मौलाना लिखा जाए, आली जनाब लिखा जाए, फला लिखा जाए, फला लिखा जाए। अगर ये सब नहीं लिखा गया तो बहुत से लोग होते हैं जो हमारे यहां जलसे के अंदर दावत ही नहीं कबूल करेंगे। हत्ता कि बाद लोगों के बारे में आ रहा है कि हाँ ये लिखना कि अल्लामा आ रहे हैं, उनके लिए उनके जगह उनके मकाम के मुनासिब लोगों का इज्तिमा करना और जलसा करना, ये सारी चीजें क्या हैं, किब्र और तकब्बुर के अंदर दाखिल हैं। इसी तरीके से किब्र में यह भी दाखिल है कि जमीन पर अकड़ कर चलना, जमीन पर क्या है, अकड़ करके चलना है नहीं, सीना तान करके। हालांकि अल्लाह ताला के बंदे क्या है, वईदा नहीं है ना, वइबादुर रहमान अल्लदीना यमशून अलल अर्दी हौना वइदा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा। अल्लाह के वो बंदे हैं कि जो जमीन पर चलते हैं तो क्या है, अकड़ करके नहीं चलते। इसीलिए जानते हैं सुनन तिर्मिजी में रवायत है कि जो शख्स इस जमीन पर अकड़ करके चलता है अल्लाह ताला कयामत के दिन उसे हश्र के मैदान में चींटियों की शक्ल में उठाएगा। किस शक्ल में, चींटियों की शक्ल में, ताकि लोग उसे रौंदते हुए चले। अल्लाह की जमीन पर अकड़ करके चलता था ना, इसे अल्लाह फरमाएगा अइनल जब्बारून अइनल मुतकब्बिरून। जमीन के ऊपर चढ़ने वाले, अकड़ करके किब्र करने वाले, घमंड करने वाले कहां हैं। इसलिए अल्लाह ताला उनको जलील करेगा हश्र के मैदान में कि चींटियों की शक्ल में उठाएगा। देखिए अल्लाह के नेक बंदे इस पर कितनी तवज्जो देते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम, जिसका जिक्र अभी हमने किया था, मुस्नद अहमद में उनके बारे में आता है कि एक बार लोगों ने देखा कि अपने सर के ऊपर, अपने सर के ऊपर लकड़ी का गट्ठर लेकर के बाजार जा रहे हैं। कौन है, अब्दुल्लाह इब्ने सलाम है, जिनसे मुतालिक अल्लाह ताला कुरान मजीद में आयत नादिल फरमाता है। और यहूदियों ने खुद इकरार किया था कि हम में तुम सबसे बड़े आलिम हो, सबसे बड़े आलिम के बेटे हो, लेकिन वो अपने सर पर क्या लेकर के जा रहे हैं, लकड़ी का गट्ठर। लोगों ने कहा कि अरे सहाबी रसूल, आपको इसकी जरूरत भी नहीं है, अल्लाह ने आपको इससे बेनियाज क्या, ये क्या कर रहे हैं आप। कहा मैं ये चाहता हूं किब्र और घमंड, नफ्स के अंदर जो किब्र और घमंड पाया जा रहा उसे तोड़ दिया जाए, है कि नहीं। तो अर्ज करने का मकसद जमीन के ऊपर आकड़ करके चलना, सीना तान करके चलना, ऐंठते हुए चलना, सर को ऊपर करके चलना, यह क्या किब्र की और तकब्बुर की निशानी है। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुतकब्बिरीन, और अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को पसंद नहीं करता है। इसी तरीके से लोगों से बेरुखी से पेश आना, ये बहुत से लोगों के अंदर ये बुराई पाई जाती है कि जिसको अपने से किसी भी तरीके से कमतर समझते हैं, चाहे अपने से माल में कम समझ रहे हों, अपने से इल्म में कम समझ रहे हों, अपने से वजीफा के अंदर नौकरी में कम समझ रहे हों, अपने को मनसब में कम समझ रहे हों, उसके साथ मुस्कुरा करके नहीं। अपना काम है तो कहते ही है भाई, काम पड़ता है तो गधे को भी भैया कहना पड़ता है कि नहीं है। अपना काम है तो यहां तक उतर आएंगे, है ना, और अगर अपना काम निकल जाए तो ऐसे गुजर जाएंगे आपके सामने से गोया आपको पहचानते ही नहीं, ऐसा गुजरे गोया आपको पहचान नहीं रहे हैं। और जाहिर बात है इस्लाम के अंदर, शरीयत में ये चीज नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने तो ये मकाम दिया है कि अगर कोई शख्स किसी मुसलमान भाई को की तरफ देख करके मुस्कुरा दे तो अल्लाह ताला उस पर उसे नेकी देता, उसे सदका का सवाब सवाब देता है ना। सुनन अबू दाऊद वगैरह में रवायत है
कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबिर इब्ने जुरई से कहा कि ला तहकिरन मिन अल मारूफ शैया वलौ अन तल्क अखाक बिवजह तल्क। देखो कोई भी छोटी ही नेकी हो उसे तुम हल्की न समझना, खा तुम अपने मुसलमान भाई से मुस्कुरा ही करके उन्हें बात करो। वल्लाह कुछ लोग फितरी तौर पर ऐसा होते हैं कि उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आप देखेंगे ही नहीं, हालांकि चाहिए कि बनावटी मुस्कुराहट ले आए, अपने मुंह से जबरदस्ती हंसने कोशिश करें यह चाहिए, लेकिन फितरी तौर पर ऐसा है कि आपके पास से बार बार आप उसके पास जाते हैं, आपको पहचानता भी है, सब कुछ भी है, लेकिन आपको देख करके भी मुस्कुराएगा नहीं, बल्कि बसा औकात ऐसा लगेगा कि चाहता है कि आप इसे पैसा दे तब मुस्कुराएगा, वरना बगैर पैसे के मुस्कुराने वाला नहीं। नहीं, ये भी किब्र के घमंड के अंदर दाखिल है। एक मुसलमान भाई से अगर कोई आदमी मिले तो हंस करके मिले। इसी तरीके से किब्र के अंदर और घमंड में एक चीज ये भी दाखिल है कि अपने कपड़े को घसीटते हुए चले, या जैसे कहा है टखने से नीचे अपने कपड़े को इंसान लटकाए। इसकी मुख्तलिफ सूरतें पाई जाती हैं और यह बुराई आज इस कदर आम हो गई है, इस कदर आम हो गई है कि लोग उसे बुराई नहीं समझते, उसे लोग बुराई नहीं समझ रहे, इस कदर आम हो चुकी है कि उसे ऐब समझा ही नहीं जाता। खास तौर पर पैंट पहनने वाले, खास तौर पर शलवार पहनने वाले, और आजकल सब भी ऐसा पहनने लगे लोग, और तहबंद खा कोई भी चीज है, पैंट है या तहबंद है, सब है, कोई भी चीज है, अगर टखने से नीचे है साथियों तो शरीयत के अंदर उसका इस्तेमाल करना और पहनना जायज नहीं। बल्कि अल्लाह के रसूल ने क्या इरशाद फरमाया, मा असफला, अबू दाऊद में रवायत है, मा असफला मिन अल कअबैन मिन अल इजार फहुव फिन्नार, टखने से नीचे तुम्हारे इजार का जो हिस्सा है वो क्या है, वो जहन्नम में जाने वाला है। बल्कि आपने बयान फरमाया अल्लाह ताला उसकी तरफ कयामत के दिन नजरे रहमत से देखेगा भी नहीं, कौन, जो घमंड और तकब्बुर से अपने कपड़े को लटका करके चलता है। मुझे याद आया मुस्नद अहमद के अंदर एक रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजरे, हमारे ख्याल से एक सहाबी हैं आमिर इब्ने शुरैद या शुरैद उनका नाम, वहां से गुजरे, वो बयान करते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल के पास जा रहा था तो क्या देखता हूं कि एक शख्स आपके पास से गुजरा और उसका तहबंद जो है उसके टखने से नीचे लटक रहा था। आपने फरमाया इरफा इजारक, अपने इजार को ऊपर कर लो। वो कहता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असल मामला ये है कि मेरी पिडलियां जो है ना वो बड़ी पतली है कि नहीं, और मैं चलने लगता हूं तो मेरा एक घुटना दूसरे घुटने से क्या है, होता है ना बाद लोगों का, खासतौर पर दुबले अगर हो ना तो एक से टकराता हुआ चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुल्लु खल्किल्लाहि हसन, अल्लाह ताला ने जिस हालत पे तुम्हें पैदा किया है वो खूबसूरत, अल्लाह ने जिस हालत में तुम्हें पैदा किया, क्यों, अल्लाह ताला फरमाता है लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम, हमने इंसान को बेहतरीन क़वाम में, बेहतरीन हालत में पैदा किया, वबदा खलकत अल्लज़ी अहसना कुल्ल शैइन खलकहू, वो ज़ात जिसने जिस चीज को पैदा किया उसे खूबसूरत बनाया है, वबदा खलकल इंसान मिन तीन, और इंसान की पैदाइश कितना कहां से है, मिट्टी से है। तो उनके बारे में आता है कि मौत तक दोबारा उनका तहबंद, ये देखिए अल्लाह के रसूल की बातों को मान लेना, किब्र ना करना, आखिर तक मरते दम तक उनका जो इजार रहा है आधी आधी पिंडली से नीचे कभी नहीं हुआ, आधी पिंडली से नीचे कभी नहीं हुआ। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये चंद बातें थी जो मैं आपके सामने इस सिलसिले में रख रहा था कि हाँ किब्र और गुरूर के अंदर क्या क्या चीजें। आखिर आखिरी बात, मैं हालांकि दूसरी बातें रखना चाहता था लेकिन शुरू दर्श ही से मामला जो है दूसरी तरफ निकल गया सिलसिले कलाम, तो वो आखिरी बात मैं आपके सामने रखते हैं ये कि ये देखिए कि इंसान किब्र व गुरूर किस वजह से करता है। एक थोड़ी सी ऊपर नज़र डाल लेते हैं बस इख्तसार के साथ, हालांकि ये मामला बड़ा लंबा है, किसी दूसरी मजलिस में तफसील के साथ। देखिए हमने जहाँ तक समझा है, जहाँ तक हमने समझा है उसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं।
एक वजह जिस पर लोग फख्र करते हैं, जैसा कि अभी गुजरा है हसब और नसब के ऊपर, मैं बड़ा खानदान का हूं, मैं सैयद हूं, मैं शेख खानदान का हूं, है ना, मैं अफगानी हूं, पठानी हूं, पठान हूं, होता ही नहीं होता है। उसके बरखिलाफ कोई नई खानदान का है, दर्दी है, जुला है, ये है वो, उसे क्या समझते हैं? हकीर समझते हैं कि नहीं समझते है? ये बात नहीं है। तो एक वजह जो फख्र करने की होती क्या होती है? हसब और नसब। लेकिन इंसान सोचे, हर इंसान जो अक्ल रखता है वो सोचे, क्या ये चीज फख्र करने के लायक है? कतान नहीं। क्यों? इसलिए कि आखिर में जा करके हर एक का खानदान तो एक ही हो जाता ही नहीं हो जाता है कि नहीं? तो किस लिए फख्र करता है, किस लिए अपने को बड़ा बनना चाहता है? और सोचे कि जिस तरीके से ऐ शेख खानदान के, ऐ सैयद खानदान के इंसान, तेरी पैदाइश एक नापाक जलील हकीर पानी के कतरे से है, ऐसे ही तो उसकी पैदाइश है जो किसी दूसरे खानदान से तो हकीर समझ रहा है ना, कि वो सोने के पानी से पैदा हुआ और ये मिट्टी के पानी से पैदा हुआ है जी। हर एक पैदाइश किससे? सुम जाल नसरहु मिन सुरालति मिम्मा इम्महीन। तरह सोचते हैं अल्लाह तरह क्या फरमाता है, यही लोगों की किब्र को खत्म करने के लिए, गुरूर को खत्म करने के लिए। सुम जाल नसरहु, फिर इंसान की नस्ल को किससे बनाया? किससे बनाया? खालिस मिन सुरालति, सुरालति मिम्मा इम्महीन, एक महीन हकीर जलील पानी कि कपड़े पे लग जाए तो घिन करता है, खाता है उसे इंसान, है कि बगैर उसे धोए हुए इस्तेमाल नहीं करता। उस हकीर पानी के निचोड़ से फिर इंसान की नस्ल को अल्लाह ने बनाया। सुम सवा, फिर अल्लाह ने उसे अच्छा ढांचे में बनाया। वनफख फीहि मिन रूहिहि, और उसके अंदर अपनी रूह को फूंक दिया। वजअल लकुमुस समअ वल अबसार, और तुम्हारे लिए आंख और कान बनाए। लेकिन कलीलम मा तशकुरून, तुम लोग शुक्र नहीं करते। तो अर्ज करने का मकसद, इंसान सोचे कि आखिर यह खानदान किस काम आने, असल तो कोई चीज है ही नहीं, दूसरा किस काम आने वाला है? सोचे हजरत नूह अलैहिस्सलाम आला खानदान के थे कि नहीं थे? लेकिन उनका बेटा उनके सामने देख रहे हैं, नजर पड़ रही है, सामने जो है पानी के अंदर डूब रहा है, हलाक हो रहा, जहन्नम में जा रहा है, लेकिन बचा सके? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हत्ता की कयामत के दिन अल्लाह ताला के सामने अपने बाप को, किसको? अपने बाप को, जिस नस्ल से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जरा सोचे, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लम किसकी नस्ल से है? हज़रत इब्राहीम की। तो हज़रत इब्राहीम की बाप की नस्ल से हुए कि नहीं हुए? है कि नहीं है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप को कयामत के दिन अल्लाह ताला के सामने हाजिर करेंगे, ए अल्लाह ताला मेरे इस बदबख्त बाप को बख्श दीजिए। अल्लाह ताला क्या कहेगा? ए इब्राहिम, हमारे यहां खानदान का कोई लिहाज नहीं है कि नहीं है? ये घड़ी महशर की है, तू अरसए महशर में है, ये घड़ी महशर की है, तू अरसए महशर में है, पेश कर गाफिल अगर कोई अमल दफ्तर में है, अगर कोई अमल है तो ला करके पेश कर दे, यहां खानदान नहीं काम आएगा। सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा पहाड़ी पर खड़े होते हैं और कहते हैं, ऐ अब्द मनाफ के लोगों, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो, ऐ बनू हाशिम, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो, ऐ बनू अब्दुल मुत्तलिब, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो, ऐ मोहम्मद की बेटी फातिमा, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो, ऐ मोहम्मद की फूफी सफिया, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो, इसलिए कि मैं तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकता। तो भला बताइए, खानदान फख्र करने लायक है? यह खानदान फख्र करने लायक है? वल्ला, जो खानदान तुझे जहन्नम में ले जाए, जो फख्र तुझे जहन्नम में ले जाए, उसे क्या लेकर तू फख्र कर रहा है? आखिर किस काम आने वाली बात? इसी तरीके से लोग जो फख्र करते हैं उसकी एक वजह क्या होती है? हुस्नो जमाल भी होती है, खूबसूरत होती, खूबसूरती होती है कि नहीं? इसीलिए गोरे लोग काले लोगों को अपने से हकीर समझते हैं कि नहीं समझते? है बात सही कि नहीं बात सही है? जिसे अल्लाह कुछ खूबसूरती देता है, वो अगर थोड़ा सा बगल वाला बदसूरत है तो उस पर एक
अकड़ करके इतरा करके चलता है, हत्ता कि उसको तो छोड़ दीजिए, उसकी मां भी अपने पड़ोसी के ऊपर फख्र करती है कि ये देखो तेरा बच्चा कैसा है, मेरा बच्चा कैसा है, होता ही नहीं होता, फख्र करते हैं ना। लेकिन सोचने की बात है, ये जमाल और खूबसूरती अव्वलन तो अल्लाह की पैदा की हुई हर चीज क्या है कि नहीं, जो अपने जमाल पर फख्र करा सोचे उससे भी खूबसूरत कोई होगा, है कि नहीं है, तो वो उसको भी हकीर समझे कि नहीं समझेगा, अपने लिए पसंद करेगा हकीर होना, तो कैसे दूसरे के लिए पसंद कर रहा। दूसरी बात ये है सोचने की कि ये हुस्न और जमाल जो है ये कोई दायमी चीज है, कोई दायमी चीज है। जवानी में इंसान कितना खूबसूरत लगता है, लेकिन बुढ़ापा होते होते हत्ता की जवानी ही में कोई बीमारी हो जाती है तो इंसान जहां खूबसूरत से खूबसूरत रहा करता है, थोड़ी ही देर के अंदर बदसूरत से बदसूरत बन जाया करता है कि नहीं। तीसरी बात ये कि अच्छा ये बताओ, क्या अल्लाह तबारक व तआला को यह खूबसूरती पसंद है? इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, में कोई शक नहीं है, लेकिन अगर ये खूबसूरती अल्लाह की इताअत और अल्लाह के तक्वा के साथ रही है तो ये खूबसूरती अल्लाह ताला को मुर्दे कुत्ते से भी ज्यादा क्या है, हकीम अल्लाह ताला के नजदीक है कि नहीं। जरा सोचने की बात है, अबू लहब खूबसूरत था कि नहीं खूबसूरत था? उसे अबू लहब क्यों कहते थे बताइए, किसी को याद है अबू लहब क्यों कहते थे? इसलिए कि वो इतना गोरा सुर्ख रंग था, लहब के माने क्या होता, चिंगारी के होता, लपट के होता है कि नहीं है, कि ऐसा मालूम होता था कि चिंगारियां हैं, यानी इतना सफेद था वो अबू लहब, इसलिए उसका लकब अबू लहब पड़ गया है। कहते बिलाल हबशी कैसे थे जी, लेकिन दोनों के अंदर कोई फर्क है कोई फर्क? इतना फर्क है कि कयामत तक अबू लहब पर छोटे बड़े सारे लोग लानत भेज रहे हैं कि नहीं, और बिलाल के लिए सारे लोग दुआएं कर रहे हैं। बिलाल को अल्लाह के रसूल ने यह मकाम दिया कि अगर वो अजान ना दे तो लोग नमाज पढ़ने ना आए, है कि नहीं है, और अबू लहब को यह बद्दुआएं दी कि वह बद्दुआ उसकी कब्र तक उसके साथ गई है। तब्बत यदा अबी लहब व तब, अबू लहब के हाथ टूट गए, तबाह और बर्बाद हो गया वो। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, उसकी माल, उसका माल, उसकी कमाई उसे किसी काम नहीं आ सकी, है कि नहीं। तो खुदा के घर का गिलाफ काला सियाह रंगे बिलाल भी है, खुदा न देखे शक्ल किसी की, अमल से इंसान जमाल भी है। अगर अमल अच्छा है तो खूबसूरत है वो, और अगर अमल बुरा है तो इंसान क्या है, बदसूरत है कि नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल से कहा, ए बिलाल, रात हमने ख्वाब देखा तो क्या देखता हूं कि मैं जन्नत के किनारे खड़ा हूं और जन्नत में मेरे आगे आगे किसी के चलने की आवाज आ रही है। हमने पूछा यह कौन है, तो कहा गया कि यह बिलाल हबशी। जरा सोचें कितना ऊंचा मकाम हासिल है, कोई खूबसूरत से खूबसूरत इंसान पा सकता है उसको, नहीं पा सकता। तो अर्ज करने का मकसद यह है साथियों कि हुस्न व जमाल क्या चीज है, यह फख्र करने की चीज नहीं है। इसी तरीके से इंसान फख्र करता है किस पर, माल और दौलत के ऊपर, है ना, माल और दौलत फख्र करता है। कोई भी इंसान कहीं के रहने वाला है, अगर उसके पास माल है तो अपने से गरीब आदमी को हकीर जरूर समझता है कि नहीं, और उसके दिल में यह बात रहती है कि मैं क्या हूं, मैं इससे ज्यादा खुशनसीब हूं, मैं इससे अच्छे नसीब वाला हूं, मैं अल्लाह ताला के नजदीक इससे ज्यादा महबूब हूं, तभी तो अल्लाह ताला ने मुझको यह दिया है ना। जैसा कि दुनिया का सबसे मालदार शख्स कौन था जी, कारून था। उसने क्या कहा, उसकी कौम ने कहा कि ला तफरह, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन, ए कारून घमंड से काम ना ले। क्या कहा, ला तफरा, गुरूर ना कर, अका करके ना चल, तू ना इतरा। क्यों, इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला इतराने वालों को, घमंड करने वालों को पसंद नहीं करता। लेकिन आखिर में क्या कहा उसने, इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, अल्लाह ताला को मालूम था कि मैं इस लायक हूं, इसीलिए अल्लाह ने मुझे इल्म दिया है, यानी मैं अल्लाह के नजदीक खुशनसीब था, तभी तो अल्लाह ने मुझे यह दिया।
लेकिन अल्लाह फरमाता है उसे नहीं मालूम कि अल्लाह ताला ने इससे ज्यादा माल और दौलत वालों को हलाक और बर्बाद कर दिया है। आखिर उसके किस काम आया यह माल? किसी काम आया? किसी काम नहीं आया। तो साथियों, अगर माल हो भी किसी को तो अव्वलन तो माल के अंदर सबात नहीं रहा करता है। आप लोगों ने खुद कितने लोगों को देखा होगा और हमने देखा है कि एक वक्त में वो क्या थे? करोड़ों के मालिक थे और चंद दिन नहीं गुजरे कि वो कौड़ियों के मोहताज हो गए। अभी देखा होगा आपने 4-5 महीने के अंदर सऊदिया के अंदर आपने देखा होगा, अखबारात में सुना होगा कि कितने लोग जिनके मलाइन था शेयर में जिनका हिस्सा, 2-4 महीने नहीं गुजरा कि कंगाल हो गए। हत्ता की बात की कैफियत तो यह हुई कि मादरजात नंगे सड़कों पर निकला, उन्हें होश नहीं रह गया, उन्हें होश नहीं रह गया है। तो यह माल किस काम का है साथियों? किस काम आने वाला है? इसलिए हम अगर फख्र करें तो इस माल पर कैसे फख्र करें? और जरा सोचें, यह माल जो तुम्हारे हाथ में है, यह तुम्हारा है? किसका है? अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला एक मानता ही नहीं कि यह माल तुम्हारा है। وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, अल्लाह ने जो माल अपना तुम्हें दिया है उस माल में से गरीबों के ऊपर तुम खर्च करो। इसीलिए मैं मिसाल देता हूं साथियों, ये कलम जो मेरे हाथ में है इसका मालिक मैं हकीकी नहीं हूं। इसका हकीकी मालिक मैं क्यों? अगर मैं इसको तोड़ना चाहूं तोड़ना जायज होगा? अगर मैं हकीकी मालिक होता इसको, चाहे तोड़ूं चाहे फेंकूं चाहे जो कुछ करूं, इससे जायज लिखूं नाजायज लिखूं जो कुछ करूं, मेरे लिए जायज होगा कि नहीं होगा? मैं अगर हकीकी मालिक होता तो, लेकिन जायज है मेरे लिए, इसका मतलब क्या है मैं इसका हकीकी मालिक नहीं हूं। हकीकी मालिक कौन है? लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ध, वही है जिसके पास आसमान और जमीन की मिल्कियत हासिल है। तो माल पर इंसान फख्र कैसे करे? ये आखिरी बात जरूर सोचे माल से मुतालिक कि ये माल इस दुनिया में तू फख्र कर रहा है लेकिन आखिरत में, आखिरत में क्या हो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि गरीब लोग फुकराए मुहाजरीन जो हैं, फुकराए मुहाजरीन जो हैं 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे मालदारों से। किससे? मालदारों से। सुनन तिर्मिजी में रवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में दाखिल हुए तो क्या देखते हैं कि बाद सहाबे किराम जो आपके साथ नमाज में खड़े होते थे, बसा औकात नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते थे तो भूख की ताब ना ला करके जमीन पर गिर पड़ते। लोग समझते थे कि इनके ऊपर मिर्गी तारी हो, लेकिन बेहोश होकर गिरते क्यों थे? सोचो क्यों गिरते थे? उनके पास एक खजूर भी पेट में डालने के लिए नहीं रहा करता। जरा सोचें किस कदर फक्र था उनके अंदर कि भूख की ताब ना ला करके गिर पड़ा करते थे। इस कदर फक्र और फाका उनके अंदर था। लेकिन क्या हम उनसे अच्छे? सोचिए हम में से कौन है जो अपने दस्तरखान पर कम से कम एक आदमी का खाना कूड़े में नहीं डाल देता है? इतना बचता है उसके दस्तरखान पर, है कि नहीं है? और इस कदर खाता है, इस कदर खाता है कि पेट में फिर उसके बाद एक लुकमा खाने की भी गुंजाइश नहीं रहती है। होता है कि नहीं होता है? लेकिन उन्हें नसीब हुआ सहाबा इकराम को, अल्लाह के रसूल सरसम उनके पास से गुजरते थे तो रावी कहते हैं कि आप फरमाते थे कि अगर तुम ये जान लो कि अल्लाह के नजदीक तुम्हारा क्या मकाम है, अगर तुम्हें यह मालूम हो जाए कि अल्लाह के नजदीक तुम्हारा क्या मकाम है तो तुम तमन्ना करोगे काश कि और फकीर हम हो जाते। आपने उनके लिए मालदारी की दुआ नहीं की, आपने उनके लिए पेट भर रोटी की दुआ नहीं की, आपने क्या कहा? अगर तुम ये जान लो कि अल्लाह ने तुम्हारा क्या मकाम रखा है तो तुम चाहोगे काश कि हम और ही फकीर बन जाए। साथियों जरा सोचे वो सहाबे कराम जो अंबिया के बाद सबसे अफजल जमात थी, उतनी बेहतर जमात और दुनिया में कहीं ना पैदा हुई है ना पैदा होगी। उनका हाल यह था कि जब सजदे में जाते थे तो कपड़ा इतना छोटा और तंग रहा करता था कि बसा औकात उनकी शर्मगाह जाहिर हो जाया करती। उस पर आपने क्या कहा औरतों से कि ऐसा किया करो कि तुम सजदे से सर उठाने में थोड़ी ताखीर किया करो। क्यों? इसलिए कि खुदा ना खास्ता किसी का कपड़ा छोटा होगा तो उसकी शर्मगाह पर तुम्हारी नजर
ये देखिए उन लोगों से मुतालिक आपने क्या फरमाया, तुम लोग मालदार सहाबा से 500 साल पहले जन्नत में जाओगे। 500 साल की मुद्दत मामूली होती है साथियों, 500 साल उस धूप में जबकि सूरज सिर्फ एक मील की ऊंचाई पर होगा लोग खड़े रहेंगे और ये सहाबे इकराम जन्नत में जाकर के जन्नत की नियमतों से मालामाल, तो वो माल जो हमारे लिए इतना भी काम नहीं आ सकता है उस माल के ऊपर हम कैसे फख्र करें। वो माल जिसे जो हमारे पास है जिसे नहीं मिला है वो हमसे अफजल है तो उससे फख्र क्यों करें। इसी तरीके से बसा औकात लोग ताकत और कुव्वत पर भी फख्र किया करते हैं, है कि नहीं। जिसको अल्लाह पहलवान बना देता है अच्छी ताकत देता है वो अपने से कमजोर को क्या है उसके सामने चलता हुए उसे धक्का मारते हुए चलता है कि नहीं। अकीर समझते तो ये क्या है, इसको तो एक हाथ से पकड़ लो तो छूट ना पाए, है कि नहीं। लेकिन सोचें अव्वलन तो ये ताकत और कुव्वत कितने दिनों की है। अल्लाह ऐसे लोगों को भी मुझे सही सच्चे लोगों ने बताया है। बल्कि अभी मैं दम्माम से आ रहा था तो रेडियो पर एक ऐसे शख्स की आवाज सुनाई गई कि जिसका हाथ काम नहीं कर रहा है, जिसके दोनों पैर काम नहीं कर रहे, सिर्फ अगर काम कर रहा है तो उसका असर है बस, और कुछ नहीं काम कर रहा है, कुछ काम नहीं कर रहा है। लेकिन एक वक्त था कि वो भी जैसे यहां बच्चे गाड़ियां नहीं चलाते हैं ऐसे ही गाड़ियां दौड़ दौड़ के चलाया करता था। कसीम के एक शेख है, वो बताने लगे कि मैं एक शख्स की जियारत को गया एक्सीडेंट में, ऐसा हादसा पेश आया कि उसका सारा जिस्म काम नहीं कर रहा है। वो बयान करता है कि एक दिन मेरा बच्चा मेरे बगल में सो रहा था, मुझे प्यास लगी थी, वो इतनी गहरी नींद सो रहा था कि मैं उसे बुलाता हूं लेकिन मेरी आवाज को सुन नहीं रहा है, पानी मेरे बगल में ऐसे रखा हुआ है लेकिन मेरे हाथ में वो ताकत है कि मैं उठा करके पानी। तो इंसान की जिस ताकत की ये हैसियत हो साथियों, उस ताकत पर फख्र और गुरूर करने का क्या फायदा है, कौन सा फायदा है उस पर गुरूर। सोचे कि यह ताकत आज उससे अल्लाह ताला छीन भी सकता है कि नहीं है। वो बदबख्त अबू जहल जो अपने खानदान पर फख्र करता था, अपनी ताकत पर फख्र करता था, अपने साथियों पर फख्र किया करता था, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु जो चरवाहे थे और जिनके बारे में है कि एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ कहीं मैदान में गए हुए थे, हजरत अबू अब्दुल्लाह बिन मसऊद ऊपर दरख्त पर चढ़ करके मिसवाक तोड़ने लगे, क्या करने लगे, जोर की हवा आई तो चूंकि उनकी पिंडलियां जैसे बाद में बड़ी पतली थी, जो इतनी तेज हवा आई कि उनकी पिंडलियां लड़खड़ा गई वहीं पर, सहाबा इकराम देख करके हंसने लगे। आपने पूछा तुम लोग हंस क्यों रहे हो, कहा कि इब्ने मसऊद की पिंडलियां देख करके हंस रहे हैं। आपने क्या फरमाया, उस रात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, ये पिंडलियां कयामत के दिन तराजू में ओहद पहाड़ से भी ज्यादा भारी है। सोचे आप 2 किलो 3 किलो 4 किलो की होंगी लेकिन कयामत में तराजू में कितनी भारी है जी, ओहद पहाड़ से भी ज्यादा भारी है। उसके बरखिलाफ आपने फरमाया बसा औकात कयामत में एक शख्स को लाया जाएगा जो दुनिया में बड़ा मोटा ताजा हट्टा कट्टा होगा लेकिन जब तराजू में रखा जाएगा तो उसका वजन एक मच्छर के पर के बराबर मिलेगा। तो ऐसी ताकत पर ऐसी कुव्वत पर इंसान जो फख्र करे उससे बड़ा बेवकूफ कौन सा इंसान है कोई उससे बड़ा बेवकूफ कोई इंसान नहीं, सबसे बड़ा बेवकूफ हुआ है। इसी तरीके से लोग आखिरी बातें बड़ी हैं इस सिलसिले में लेकिन आखिरी बात कह के ख़त्म करता हूँ बात। बसा औकात लोग जो फख्र करते हैं अपने जत्थे के ऊपर, अपने साथियों के ऊपर, है ना, अपने फला फला के ऊपर कि हाँ भाई मेरा ताल्लुक तो फला वजीर से भी है और मेरे पास इतने लोग आया करते हैं और मेरे फले मिनिस्टर से भी मेरे ताल्लुक हैं और फला है और तू क्या है, तेरे पास तो कोई नहीं आता है ना, फख्र से बयान करते हैं ना, कहते हैं कि अरे हाँ आज मेरे पास फला साहब आए थे आज मेरे पास, लेकिन ये किस चीज़ की, अगर तकवा नहीं है अगर अल्लाह का खौफ नहीं है तो किसी काम आने वाली है। मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, आप लोग सूरह काहफ का चौथा या पांचवा कौन सा रुकू है गाड़ी साहब वो उठा करके पढ़ लेंगे, वो गरीब लहू मतलब रजुलैन जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैन मिन अअनाबिन वहफ़फ़नाहुमा बिनख़लिन वजअलना बैनहुमा ज़रअ,
किल्तल जन्नतैनि आदत उकुलहा वलम तज़लिम मिन्हु शैय्यन वफज्जरना खिलालहुमा वकान लहू थमर, कि दो साथी थे या दो भाई थे, एक को अल्लाह ताला ने माल भी दिया था, दौलत भी दी थी, खेती बाड़ी भी थी और उसके पास लोग ज्यादा आके बैठते भी थे, और दूसरा जो था मिस्कीन, क्या इन तमाम चीजों से क्या था, आरी था। तो अपने साथी से क्या होता है, وقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منك مالا واعز نفرا, मैं तुमसे ज्यादा माल वाला हूं और तुम्हारे हमारे साथी जो हैं वो तुमसे ज्यादा भी हैं, बड़े इज्जत वाले लोग हमारे साथ। उसने कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, कुफ्र ना करो, तुम्हें क्या मालूम कि ये माल एक दिन ख़त्म हो जाए, ये साथी एक दिन छूट जाए, तेरे कुछ काम आने वाला नहीं है। ज़रा सोचिए सद्दाम के लोग साथी कितने लोग थे, कोई उसके काम आया है? इसी दुनिया में देख लीजिए साथियों आप, कोई काम आ सका है उसके, कोई काम नहीं। लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कितने साथी थे, कितने साथी थे, कोई साथी नहीं था, उम्मतुन वाहिदा, अकेले थे और पूरी उम्मत, पूरे कौम के लोग उनके खिलाफ हुए, पूरे कौम के लोग उन्हें आग में डालने जाने लगे, कोई भी मददगार इस दुनिया में उनका नहीं है, कि था कोई मददगार, कोई मददगार नहीं। हत्ता कि आसमान के फरिश्ते कांप उठे और चीख उठे और अल्लाह ताला के पास जाकर कहते, ऐ रब इब्राहिम तेरा अकेले इस दुनिया में नाम लेने वाला है और आज आग में जला दिया जाएगा। है तो जिब्राइल आए, अल्लाह ने फरमाया जाओ अगर तुमसे हमारा खलील मदद चाहता तो उसकी मदद करो। पहाड़ों का फरिश्ता आया, हवाओं का फरिश्ता आया, बारिश का फरिश्ता आया, लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अकेले थे और सामने पूरी फौज खड़ी थी, हज़रत इब्राहिम ने क्या कहा, अगर अल्लाह ने हमारी मदद के लिए तुम्हें भेजा है तो मदद करो, वरना हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, वही मेरे लिए काफी है, बेहतरीन कारसाद, मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं है। कामयाबी किसको मिली, जत्थे वालों को, अकेले इब्राहिम को? बल्कि अगर ये इसराइली रवायत सच है तो जिसने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जलाने का इंतजाम किया था उसकी मौत कैसे हुई है जी, एक मच्छर के जरिए हुई है कि नहीं है, नमरूद के कान में एक मच्छर घुस गया। जरा सोचे इतना बड़ा जत्था था, किसी काम आया उसका जत्था, एक मच्छर की कितनी ताकत है कि आप ऐसे हाथ से ले वो, अगर आप हवा देते तो गिर जाए वो, हाथ में एक दो उंगलियों में मसल थे और कोई ताकत इस्तेमाल ना करना पड़े आपको मसलने के लिए, यही तो मच्छर है ना। लेकिन वो मच्छर उसी की हलाकत का सबब बना है, कोई जत्था उसके काम आया? तो साथियों अर्ज करने का मकसद इंसान फख्र करे तो ये कौन से फख्र करने की वजह है, ये फख्र करने की वजह नहीं है। फख्र तो इंसान उस पर करे जो उसे अल्लाह ताला के पास काम आने वाली हो, वही इन अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम, ऐ लोगो अल्लाह ताला के नजदीक तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो सबसे ज्यादा मुत्तकी हो। और जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ इब्ने जबल से कहा था कि कयामत के दिन मेरे करीब सबसे ज्यादा वो लोग होंगे जो सबसे ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार होंगे, खा कहीं के रहने वाले हों, किसी खानदान से ताल्लुक रखने वाले हों, ये नहीं कि कुरैश खानदान के होंगे, बनू हाशिम के होंगे, वही मेरे करीब होंगे, बल्कि बनू हाशिम का आपका चचा है वो आपसे सबसे ज्यादा दूर से रहे, दूर रहेगा, और बिलाल बहुत दूर के हैं आपके सबसे ज्यादा करीब रहेंगे। तो इन अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम, ये इस आयत से मुतालिक और इस मौजू से मुतालिक कि हाँ लोग अपने से लोगों को हकीर समझते हैं, इससे मुतालिक चंद बातें आपके सामने कही गई। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको तकवा से नवाजे, अल्लाह ताला हमें और आपको दीन की बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें हर शख्स को अपना मुत्तकी, अपना इबादत गुजार, अपना परहेजगार बनाए, अल्लाह ताला हमें से हर शख्स को जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, हमें से हर शख्स की मौत आए तो ईमान के ऊपर मौत आए। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك।